वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब भी कर देना, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस करना ताकि आप मेरा वीडियो सबसे पहले और सबसे जल्दी देख सके। وعلى من لا نبي بعد اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق وقال تعالى قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو اعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا اولي الالباب لعلكم تفلحون وقال عليه الصلاة والسلام اقرا وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا وقال عليه الصلاة والسلام بعثت معلما وقال عليه الصلاة والسلام الحياء شعبة من الإيمان میں اپنے اساتذہ کرام کے درمیان کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں شاعر صاحب نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بعثت پر روشنی ڈالی ہے اور جلسے کا عنوان ہے معلم انسانیت۔ تو یہ وہ معلم انسانیت ہے جس نے ہمیں تعلیم دی ہے۔ کس کو تعلیم دی ہے؟ ہمیں، اپنے ماننے والوں کو۔ تو جو تعلیم لے گا، حاصل کرے گا، پڑھے گا، وہ ماننے والا ہے، اور اگر نہیں حاصل کرتا تو ماننے والا نہیں ہے، ماننے والا لے لیتا ہے، اور جو نہیں لیتا وہ ماننے والا نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں اور اسلام کی شہزادیوں، پردہ نشین خواتین اسلام، ہمیں اپنے آپ کو بدلنا ہوگا۔ یہ جو قرآن ہدایت کی کتاب، سچی کتاب، لا ریب کتاب، اس کتاب نے، اس کا نام ہی ہے قرآن، اس کے معنی ہی ہے پڑھنا، تو ہمیں پڑھنا ہوگا۔ دکھ اور افسوس کی بات یہ ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہم نہیں پڑھتے، پڑھتے ہیں۔ میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جن کو اے بی سی ڈی یا آ گ گھ یہ سب نہیں آتا تھا، لیکن اس دنیا میں آنے کے بعد اور کاروبار سنبھالنے کے بعد ان کو چونکہ کاروباری لوگوں سے ڈیل کرنا ہے تو ان کو پڑھنا آ گیا، موبائل کا اسٹیٹس چیک کرنا ہے تو پڑھنا آ گیا۔ یتیم کتاب اگر کوئی ہے تو وہ قرآن ہے۔ فالتو، نعوذ باللہ من ذالک، کوئی فالتو کتاب ہے ہمارے گھر میں تو وہ قرآن ہے۔ اگر یہی رویہ ہم نے قرآن سے اختیار کیا تو آپ ایک تعویذ لکھ لیجئے، میں لکھا دیتا ہوں، اور اس کو گلے میں لٹکا لیجئے کہ ہدایت، کامیابی اللہ کی قسم نہیں ملے گی، پریشانی ملتی رہے گی۔ جتنے سارے منصوبے بناتے رہو، دعا کرتے رہو، کراتے رہو، امام صاحب کو عمرے کراتے رہو، کامیابی نہیں ملنے کی۔ کامیابی اگر چاہتے ہیں تو اسلام میں پورا پورا داخل ہونا پڑے گا، صرف بول نہیں، بول تو ہر کوئی بول رہا ہے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کسی تعریف کرنے سے کام نہیں چلے گا۔ ہمیں اپنے اندر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور لائی ہوئی شریعت کو اپنانا ہوگا۔ ہم نے اقرار کیا ہے حضور ہمارے آخری نبی ہیں، ان کی شریعت مکمل شریعت ہے، اور قرآن نے کہا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام الدین، کہ میں نے ایک پاکیزہ دین تم کو دیا ہے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صاف صاف الفاظ میں، ہماری سوسائٹی آج جس کلچر میں ہم جی رہے ہیں، جس سماج کے ساتھ آج ہم جی رہے ہیں، اس سماج کی روشنی میں صاف الفاظ میں ارشاد فرما دیا ہے ذاق طعم الایمان من قال رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ دیکھیے، ایسا نہیں ہے کہ ہم اللہ کو نہیں مانتے، ایسا نہیں ہے کہ ہم محمد رسول اللہ کو نہیں مانتے۔ مجھے معلوم ہے، مجھے یقین ہے کہ اگر آج
हमारे सामने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताखी करेगा तो आप बैठे नहीं रहेंगे, ये मुझे मालूम है, लेकिन इतना काफी नहीं है, इतनी मोहब्बत, इतना ताल्लुक काफी नहीं है, पूरा पूरा आना पड़ेगा। मुतालबा पूरे पूरे का है, पूरे पूरे का मुतालबा है, मर्द से भी औरत से भी, बूढ़े और बूढ़ी से भी मुतालबा पूरे पूरे दीन का है, पूरी मोहब्बत का है, पूरी शरीयत पे चलने का है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, अगर तुमको ईमान का टेस्ट चाहिए, मजा चाहिए, ईमानी हलवा चाहिए, सिर्फ 12 रबीउल अव्वल का नहीं पूरे साल का हलवा चाहिए, तो दिलो जान से कहना होगा रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा, कि देखिए हम अल्लाह को रब मानकर खुश हैं, वह भी मोहम्मद नबिया और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी और रसूल मानकर, आखिरी पैगंबर मानकर खुश है, वह बिन इस्लामी दीना और दीन इस्लाम को हम अपना मजहब मानकर खुश है, ये दिल से कहना होगा। हम सब अपने गिरेबान में झांक कर देखें, सब हर कोई, हमारी माँ बहने और ये हमारे स्टेज पर बैठे हुए उलमाए किराम और ये हमारे मुअज्जज हाजिरीन, मैं साफ साफ बातें करना चाहता हूं, हर कोई अपने गिरेबान में झांक कर देखे कि क्या हम अल्लाह को रब मानकर खुश हैं, मजा आता है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह मेरा रब है, अल्लाह रब ने हमारे लिए पाकीजा कानून और बेहतरीन शरीयत उतारी है, दिल से हम लोग खुश हैं। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपना रसूल मानकर दिल से खुश है क्या, एकदम दिल से, और ये दीन और ये शरीयत को अपना मजहब मानकर दिल से खुश है, यहां पर उजाला है ना, रोशनी है ना, क्यों रोशनी है मालूम, क्योंकि लाइट जल रही है, आवाज आपको जा रही है ना, क्यों, क्योंकि माइक चालू है। तो वैसे ही दिल से हम खुश हैं या नहीं ये पता चलेगा हमारे कैरेक्टर से, हमारी अदाओं से, हमारी विचार से, सोच से। मैं साफ बात करता हूं, मर्द हजरात, ख्वातीन इस्लाम, आपको इस्लाम की शहजादी होने पर फख्र होना चाहिए, आप अपने आप को फखरी अंदाज में पेश करें कि हाँ हम इस्लाम की शहजादी हैं। शहजादी का मतलब उसको सिर्फ राजा देखता है। उसने मुझे कहा मुफ्ती साहब अच्छे अच्छे लोगों के मोबाइल मेरे पास आते हैं, मैं बोल नहीं सकता कैसों के मोबाइल और लैपटॉप मेरे पास आते हैं, क्योंकि मुझे बनाने का काम आता है। देखिए ये मुंडी हिला रहे हैं, इनको मालूम है मैं बनाने का काम जानता हूँ, तो मैं जब उसको खोलता हूँ फिर मैं थोड़ा सा आइडेंटी करता हूँ ना, तो मैं सर पकड़ के बैठ जाता हूँ कि यार ये लोग भी वो वेबसाइट पे जाते होंगे, ये लोग भी वो कुछ करते होंगे। तो मेरे भाइयों अगर हम ऐसा करते हैं तो फिर इसका मतलब यह है कि हम मजहब को गले लगाने के लिए तैयार नहीं है, ये कहने के बोल हैं, कहने के बोल हैं। एक आदमी एक औरत पे दीवाना होकर जा रहा था, अब वो औरत देख रही है नहीं यार ये पीछे पीछे आ रहा है, किसी तरीके से वो पीछा छोड़ाना चाहे और ये छोड़ने के लिए तैयार नहीं, तो इस औरत ने जो है ना एक रास्ता निकाला, उसने कहा मेरे पीछे क्यों आ रहे हो, तो बोलने लगा तुम ऐसी हो वैसी हो और बहुत कुछ हो, तुम्हारे अलावा दुनिया में और कौन है जिसके पीछे मैं जा सकता हूं। तो उसने कहा नहीं मेरी बहन जो है ना मेरे से भी अच्छी है, और वो 2 मिनट के बाद अभी इसी रास्ते से गुजरने वाली, जरा पीछे मुड़ के देखो। तो उसने देखा झुक करके, तो इसने GPL का शॉट कर दिया, पीछे से मारा लात, जब झुका हुआ हो आदमी और लात मारे तो किस एरिया पे लगेगा, GPL, फिर उस एरिया पे उसको बराबर लगी। तो ये शॉट हम तो नहीं कर रहे अपने मजहब के साथ कि कह रहे हैं हाँ हमारा मजहब और इस्लाम जिंदाबाद, भाई इस्लाम ऑलरेडी जिंदाबाद है, अल इस्लाम यालू, वो बुलंद है, हम कहाँ हैं, जानते बूझते हम कहाँ हैं, आगे बढ़ के कहो पढ़ लिख कर कहाँ हैं,
हाजी नमाजी काजी जमाती सब एक सब में खड़े हैं, जो जहां है वही चमड़ी गिरी कर रहा है। बात आती है कुरान की, कुरान पढ़ने की किताब है। मैं आपसे नहीं पूछूंगा आप कितना पढ़ते हैं, मैं उनसे पूछता हूं जो पढ़ना जानते हैं कितना पढ़ते हैं। अल्लाह माफ करे, पढ़ा लिखा तबका कुरान तब खोलता है जब उसको कोई मसला कुरान से तलाश करना होता है, तब तब। कसूर सिर्फ आपका नहीं है, हमारी माँ बहनों का नहीं है, सब एक सब में खड़े हैं। इस अगर यही सूरत हाल रही, मतलब परस्ती के साथ जीते रहे, इस्लाम को दिल से गले नहीं लगाया तो कामयाबी नहीं मिलेगी। अल्लाह की कसम मैं लच्छेदार तकरीर कर सकता हूं, लेकिन मैं अपना मिजाज ये बनाना नहीं चाहता कि आप वाह वाह करें। मैं ऐसी बात करना चाहता हूं जिसके बाद एक दाइया पैदा हो, एक आदमी को धक्का लगे, हो मैं कहां हूं। आप मुजाहदे कीजिए भाई, वल्लजीना जाहदू फीना, खाली जमात वालों के लिए, हर एक के लिए है। आप कीजिए मुजाहिदा, आना तो पड़ेगा पूरे दिन पे। कामयाबी पूरे दिन पे चलने में है, बोलने में नहीं है, सीख लेने में नहीं है, सिखा लेने में नहीं है, पूरे दिन पे चलने में है। मैं ये नहीं कहता कि आप हाथ उठा के बताओ कितने लोग अपनी बच्ची को फुलास्तीन के कपड़े पहनाते हो, लेकिन तन्हाई में गौर करके देखो। हम अपनी बच्ची को क्या बना रहे हैं, कहां का रास्ता दिखा रहे हैं? हम दाढ़ी कटाकर अपने बच्चे को दाढ़ी से नफरत दिला रहे हैं? हम लोग जिस जगह के रहने वाले हैं उधर एक आम माहौल है, आप किसी के बच्चे को गोद लेंगे ना, जैसे कि हम गोद लेंगे ना तो बच्चा डरने लगता है, रोने लगता है, उम्र बच्चे रोते हैं, तो जब बच्चा रोवे ना तो अंदर से क्या आवाज आती है, दाढ़ी देख के डर रहा है। भाई ये दाढ़ी की नफरत उस बच्चे के दिल में कहां से आ गई? ये बाप ने दी है नफरत बच्चे के दिल में। इसलिए अल्लाह के वास्ते मजहब को गले लगाना पड़ेगा। और सुनिए एक बात भाई, ये पगड़ी किसकी है? मेरी है, मेरी पगड़ी है ना, मैं बांधा हूं, अब मेरी ही है, मैं मांग के नहीं लाया हूं, सचमुच मेरी है। अब मुझे ये बताइए आप, ये पगड़ी कोई आके छीन ले, मैं आपका गेस्ट हूं, मौलाना साहब हूं, तो आपको अच्छा लगेगा क्या? बोलो, मुझे खुद भी अच्छा नहीं लगेगा यार, इंसल्ट कर दिया, स्टेज पे बैठा हुआ ऐसा किया, और आपको भी नहीं अच्छा लगेगा, बराबर ना? ये जो दाढ़ी है ना, ये फरिश्तों की तस्बीह है, तस्बीह। प्लीज फरिश्तों की तस्बीह फरिश्तों से मत छीनिए, कटा देते हैं ना हम तो फरिश्तों की तस्बीह हम फरिश्तों से छीन लेते हैं। मेरी पगड़ी कोई छीने तो मुझे भी नहीं अच्छा लगेगा, आपको भी नहीं अच्छा लगेगा। सुभान मन ज़य्यन अर्रिजाल बिल्लुहा, फरिश्ते पढ़ते रहते हैं सुभान मन ज़य्यन अर्रिजाल बिल्लुहा, कि उस पाक जात की तस्बीह हो जिसने मर्द को जीनत बख्शी दाढ़ी देकर। तो दाढ़ी कटा करके फरिश्तों की तस्बीह छीनेंगे, क्या होगा कल? देखिए कुल्लू बनी आदम खता, हर इंसान खताकार है, लेकिन बेहतरीन खताकार वो है जो शर्मिंदा हो जाए, तौबा कर ले। इसलिए इस गुनाह से तौबा कर लेना चाहिए। और हमारी माँ और बहनें, बड़ी लंबी बातें मैं नहीं कर सकता और करना चाहता भी नहीं, एक छोटी सी बात अपनी बहनों के लिए दोहराना चाहता हूं कि हमारी माँ और बहनें अपने ऊपर फख्र करें कि मजहब इस्लाम हमारे लिए फख्र की चीज है, मजहब इस्लाम ने हमें जीनत बख्शी है, हमें शहजादी बनाया है। एक काम कर लें, मुकम्मल पर्दा, मुकम्मल पर्दा किससे? हर हर गैर महरम से। हमारे यहाँ रिवाज क्या है मालूम, कोई पराया आ गए तो उससे पर्दा करेंगे, और अपने मिलने जुलने वाले उससे पर्दा नहीं करेंगे, देवर से पर्दा नहीं, खाला का बेटा है तो उससे पर्दा नहीं, मामू का बेटा है तो उससे पर्दा नहीं, बल्कि बात होती है, हंसी मजाक होती है, एक साथ बैठ कर खाना पीना होता है, नजर की कोई हिफाजत नहीं, और डरेस के क्या कहने, माशाल्लाह यहाँ से फटा, वहां से टाइट, यहाँ से चुस्त। बल्कि आगे बढ़ के मैं कह देता हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती कहने में, ये सब हमारे घर के लोग हैं, हम सब एक माँ बाप की औलाद हैं,
ऐसे ड्रेस मत पहनिए, प्लीज मत पहनिए, मत पहनिए ऐसे ड्रेस जो आपको हविस का निशाना बना डाले। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, ज़िनल ऐन या नज़्र, ये जो चेहरे काले करने वाले करतूत हैं वो तो लास्ट स्टेप है, उसकी स्टार्टिंग हो जाती है देखने से, और ये आंखों का ज़िना कहलाता है, फिजिकली ज़िना, हकीकतन ज़िना कहलाता है, वो तो मोहर है जो लास्ट स्टेप पे जाके होता है। तो प्लीज ड्रेस आप इस्लामी पहनिए। मुझे मालूम है मार्केट में कैसे लोग बैठे हैं, वो आपको नहीं पहनने देंगे, वैसा सिल के नहीं देंगे, लेकिन आप डिमांड करें, मुझे ऐसे सिल के दो, मुझे आस्तीन लगवा के दो। मैं बेवकूफ बैठा हूं, ये बेवकूफ जब बच्चे के लिए कपड़ा खरीदता है ना, तो उसको फुल आस्तीन के कपड़े नहीं मिलते पूरा मार्केट छान मारने के बाद, तो ये बेवकूफ पैसे दे के कपड़ा खरीदता है, वापस पैसे लगाता है ये बेवकूफ आदमी, और फिर कपड़ा खरीदता है छोटा सा और आस्तीन लगवाता है। तो अकलमंद कौवा, चालाक कौवा ताजा ताजा टॉयलेट खाता है, इसलिए बेवकूफी चलेगी, ऐसी अकलमंदी नहीं चलेगी जो खुद को खड्डे में डालने वाली हो। हमारा टाइम मुकम्मल हो रहा है, एक बात हो गई पर्दे के, दूसरा यह है कि कुरान करीम पढ़िए सीखिए। मैं वाकयात नहीं बता सकता, वक्त नहीं है, पर्दे पर एक बात, एक जगह बारिश नहीं हो रही थी, सारे लोग शहर के लोग बाहर निकले हुए थे दुआ के लिए ताकि बारिश हो जावे, एक आदमी गुजरा ऊंट पर बैठकर और उसके साथ एक लेडी भी थी फुल बुरके में, उसने देखा ये लोग क्यों खड़े हैं, जाके इंक्वायरी ली तो पता चला कि बारिश नहीं हो रही है इसलिए ऐसा बाहर निकल के आए हैं, मसला है सलातुल इस्तिस्का पढ़ना चाहिए। तो ये आदमी वापस वहां गया ऊंट के पास, और वो जो लेडी थी ना बुरके में उसके बदन पे हाथ रखा और कुछ किया, और फिर वापस बारिश होने लगी, तो सब लोग इसके पीछे दौड़े दौड़े आए, तुम बहुत महान आदमी लगते हो, बाबा लगते हो। तो इसने कहा ऐसा कोई बात नहीं है। तो बोले क्यों, बारिश कैसे होने लगी? तो इसने कहा ये जो ये बैठी है ना, ये मेरी माँ है, ये फुल बुरके वाली है, शरीयत का पालन करते हुए पर्दा करने वाली है और खुश दिली के साथ पर्दा करती है, तो इस पर्दा करने वाली माँ की बरकत से मैंने दुआ किया है और अल्लाह बारिश भेज दिया है। तो ये है पर्दे की बरकत, इसलिए शरीयत के एक एक हुक्म पे चलने का फैसला कर लीजिए, करते शरीयत के एक एक हुक्म पे, जानकार लोग अपने इल्म की रोशनी में, और जो नहीं जानते वो आलिम से पूछकर। अल्लाह पाक हम सबको कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक नसीब फरमाए, आमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।